अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आयशा इरफान और आप देख रहे हैं बियॉन्ड फूड सीक्रेट्स। तो मैं आज आप लोग की बहुत सी फरमाइशों के बाद आपके लिए बहुत ही सस्ता, बिल्कुल बाजार से कई गुना ज़्यादा बेहतर शवारमा की रेसिपी ले आई हूं, जो कि आप साफ़ सुथरा घर में बनाएंगे। तो चले बिना वक्त ज़ाये के अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यहाँ पर आप ले लेना है बोनलेस चिकन, हड्डी के बगैर वाला चिकन ले लेना है और आपने इसे इस तरह से मोटे मोटे चंक्स में काट लेना है। आप चाहे तो इसे जुलियन कटिंग में भी काट सकते हैं, लेकिन मुझे इस तरह का पसंद है कि हर बाइट में आए। तो आप प्लीज़ इस तरह से काटिएगा। सारा चिकन आपने काट लेना है। तो फिर आ जाता है हमारे पास मैरिनेशन टाइम। तो हम वक्त है इनको मैरिनेट करने का। तो ये जो हमने चिकन चॉप किया था, मोटा मोटा चॉप किया था, आप इसे एक बाउल के अंदर डालेंगे। और अब मसाले मैं स्क्रीन पे भी आपको शो कर देती हूँ और आपको बता भी देती हूँ। लीमू 2 अदद, दड़ा मिर्चें, टिक्का मसाला 1 खाने का चम्मच, 1 खाने का चम्मच नमक, आधा खाने का चम्मच हल्दी, 1 खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधे खाने का चम्मच है हमारे पास मिक्स गरम मसाला और थोड़ा सा जरदा रंग। दड़ा मिर्चें आप अपने टेस्ट के लिहाज से ले सकते हैं, जितनी आपको पसंद है। आपके घर में तेज़ मिर्च खाई जाती है तो आप चिकन का से कोई मैटर नहीं होता। आप सॉसेस पे आ जाता है कि आप उसे किस तरह से बनाते हैं। ठीक है, लीमू मैंने निचोड़ दिए। सोया सॉस 1 खाने का चम्मच। अगर ये सॉसेस आपके पास अवेलेबल नहीं भी हैं तो फिर भी आप इन्हें स्किप भी कर सकते हैं, फिर भी आपका मसाला चिकन जो है बहुत शानदार बनेगा। और इसमें 3 सॉसेस डाल दी हैं, चिली सॉस और विनेगर भी। अच्छे से मिक्स कर लेना है कि हर बोटी के ऊपर लग जाए। और आज की रेसिपी बहुत ही शानदार होने वाली है। इसके अंदर मैं आपको सॉसेस भी बनाना सिखाऊंगी कि वाइट सॉस और रेड सॉस भी आप किस तरह से बना सकते हैं। बहुत ही सस्ते में, बिल्कुल बाजार जैसी, बहुत ही मज़े की। तो सबसे पहले अब हम डो की प्रिपरेशन कर सकते हैं। सब कुछ आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे ले लेना है मैदा। 2 कप मैंने मैदा ले लिया है। ½ kg लगा लें आप इसे। इसमें 2 खाने के चम्मच मैंने घी डाल दिया। इसकी जगह आप मेल्टेड बटर का भी यूज़ कर सकते हैं और आप इसकी जगह कुकिंग ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। 1 खाने के चम्मच बेकिंग पाउडर लेना है, बेकिंग सोडा नहीं लेना। 1 खाने के चम्मच नमक, 1 खाने के चम्मच लहसुन का पेस्ट, अदरक लहसुन का नहीं, खाली लहसुन का पेस्ट ले लेना है। और अब आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर आपने डाल देना 1 कप दही का। दही इसको फुलाने में काम आएगा। इसकी हम बना रहे हैं ना ये जो ब्रेड, तो इसमें हम ईस्ट नहीं डालें। ईस्ट डालेंगे तो उससे पेट खराब होने का भी खदशा होता है। तो आप प्लीज़ इस तरह से करें। और नीम गर्म पानी से आपने इस डो को गूंदना है। थोड़ा नरम नरम गूंदिएगा ताकि बिल्कुल नॉर्मल नरम होनी चाहिए। ज़्यादा नरम होगी तो आपकी रोटी नहीं बनेगी, तो ताकि बच्चों के पेट भी ख़राब ना हो और अच्छे से सेहतमंद चीज़ घर में बन जाए। अब हम इसे आधे घंटे के लिए स्टे दे रहे हैं। अगर ज़्यादा टाइम है तो ज़्यादा टाइम के लिए भी आप स्टे दे सकते हैं। तो चले अब बना लेते हैं अपनी वाइट सॉस, जो कि शवारमे की जान होती है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने प्याज ले लिया है, सफ़ेद तिल, लहसुन, काली मिर्चों की जगह आप सफ़ेद मिर्चें भी ले सकते हैं, और आधा खाने का चम्मच नमक। ये हमारे पास सिरका, वही। इन सबको हमने छोटे चॉपर में डालें, ब्लेंडर में डालें, जिसमें आप डालना चाहें डाल लें। और यहाँ पे ½ कप चली जाएगी हमारे पास मायोनीज़। प्लेन मायोनीज़ लीजिएगा क्योंकि अभी हम इसे सॉस बनाने वाले हैं। तो अब हमने इसको जो है अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। ग्राइंड करने के बाद अब इसकी लुक देखें। ओ माय गॉड, इतनी मज़े की लग रही है ना। प्याज की वजह से इसमें थोड़ा सा पिंकिश सा फ्लेवर आ गया, कलर आ गया। तो चले अब हम अपनी रेड सॉस की तरफ चलते हैं। बिना वक्त ज़ाय किए यहाँ पे है दड़ा मिर्चें 2 खाने का चम्मच, आधा कटा हुआ प्याज, नमक आधा खाने का चम्मच और 1 जवा लहसुन का, क्योंकि लहसुन ही इस रेसिपी की जान है। तो यहाँ पे हमने सोया सॉस और विनेगर दोनों लेने हैं। सफ़ेद सिरका और सोया सॉस दोनों लेने हैं। आपको किसी भी जनरल स्टोर से इजीली अवेलेबल हो जाएंगे। इसे भी आपने अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। थोड़ी सी दरदरी रखेंगे हम रेड सॉस, तो ज़्यादा मज़े की लगेगी। ठीक है, जिनको मिर्ची नहीं पसंद आप रेड सॉस उसमें कम लगा दीजिए। तो चलिए अब सैलेड की तरफ आ जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने बंद गोभी लिया है, टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च और खीरा। इन सबको मैंने इस तरह से काट लिया है। और मैंने इसको सिरके में भिगोने वाला सीन थोड़ा सा हो गया था, मिस हो गया था, मैं बनाना भूल गई थी। तो आपने इन सबको सिरके में भिगो देना है, जिससे इसका टेस्ट और खुशबू बहुत ज़्यादा इन्हांस हो जाएगी। जो चिकन को पका लेते हैं, जो कि हमने अपनी चिकन टिक्का को अब रेडी करना है, 2 खाने के चम्मच में से घी डाल के आपने फटाफट से उसे गर्म करके उसके अंदर अपना चिकन जो हमने मैरिनेट किया हुआ था 2 घंटों से, उसे हमने डाल देना है। अच्छे से पहले इसको भून लेना है और इसको भूनने के बाद थोड़ा सा दम भी देना है। और इसका पानी अच्छे से ड्राई जब हो जाएगा, तो ये देखें किस तरह से इसका पानी जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से ड्राई हो गया। तो इसमें मैंने कोयला रखा है। कोयला रख लेना है आपने गर्म करके, पहले से चूल्हे पे जला लेना है। इसके ऊपर आपने घी या कुकिंग ऑयल डालते ही ऊपर ढक्कन दे देना है जल्दी से,
धुआं बिल्कुल भी ज़ाया नहीं होने देना। यहाँ से धुआं निकल रहा था, मैंने इसके ऊपर भी कुछ रख दिया, ठीक है। तो ब्रेड को पकाने का टाइम आ गया, तो इस डो के मैंने छोटे छोटे से पेड़े कर लिए हैं, जो कि मैं आपको दिखा रही हूँ। बॉल्स बना लिए। अब मैं इसे रोलिंग पिन की मदद से, जैसे हम रोटी को बेलते हैं, इसको भी बेल लेंगे। कोशिश कीजिएगा गोल बेले। अगर आप जल्दी जल्दी में कर रहे हैं तो फिर इट्स ओके। तो आप इसको देख सकते हैं किस तरह से ये राइज़ हो रही है। ज़्यादा पतली भी नहीं हो, ज़्यादा मोटी भी ना हो, नॉर्मल होगी तो आपका शवारमा भी गिरेगा नहीं, टूटेगा नहीं। तो ये बन के तैयार हो चुकी हैं। देखिए कितनी खूबसूरत बनी है। घर में आप जब साफ़ सुथरी हर चीज़ बनाते हैं ना, तो आपको खुद बहुत ज़्यादा खुशी हो रही होती है, बहुत ज़्यादा हो रहा था कि वाह भाई वाह, ये हमने खुद किया। तो फाइनल लुक अब हम तैयार करते हैं। सब चीज़ें हमारे पास तैयार हैं। तो हमने एक रोटी ले ली है, वही जो हमने बनाई थी, ब्रेड कह लें हम इसे। दही ने से बहुत अच्छा राइस किया। उसके ऊपर हमने वाइट सॉस भर भर के अप्लाई करनी है। और जिन्हें नहीं मिर्ची पसंद, उनके लिए आप रेड सॉस को थोड़ा सा कम कर सकते हैं, लेकिन चलेगा, ठीक है। रेड सॉस भी लगा लिया। अब हम इसे चिकन अच्छे तरीके से भर भर के डाल देना है। बहुत ही मज़ा आएगा आपको। अब इसमें कैबेज डाल दिया। हर सब्जियां अब हम इस तरह से डालेंगे। मैं आप लोगों को अलग-अलग से डाल के दिखा रही हूँ। देखिए मैं आपको बिल्कुल ना जूमिंग सेंसेशन करके दिखाती हूँ। ये देखें, टमाटर आ गए जी इसके ऊपर, और ये आ गया खीरे, और अब इसके ऊपर आएगा जी कैप्सिकम। ओ माय गॉड, इतने मज़े की यहाँ पे सब्जियों की खुशबू आ रही थी। ऊपर भी हमने सॉस डाली, क्योंकि जब हमने मेहमानों के सामने रखना था तो हमारी कोशिश रहती थी कि प्रेजेंटेशन ज़्यादा अच्छी हो, मेहमानों को आप ये बना के खिलाएं, तो सारे मेहमान आपके खाने के, आपके हाथ के दीवाने हो जाएंगे, उंगलियां चाटते रह जाएंगे। ये मैं आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ। आपको बाहर पैसे ज़ाया करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो जी मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो आपकी रिक्वेस्ट के मुताबिक मुझे मार्बल केक बनाना है, मुझे याद है, वो मैं ज़रूर आप लोग के साथ शेयर करूँगी। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।